आज सुबह मौसम बहुत ज़्यादा प्यारा था क्योंकि रात को हल्की हल्की बारिश हुई थी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो कैसे हो आप सब। सुबह सबसे पहले मैं दाना और पानी लेके छत पे चला गया। सबसे पहले मैंने उनके बर्तन में दाना डाल दिया, उसके बाद मैंने उनके बर्तन में उनके लिए पानी डाल दिया। फिर मैंने उनके केज का दरवाजा खोल दिया। सबसे पहले मैंने उनके केज में उनके लिए पानी रख दिया, उसके बाद मैंने उनके केज में दाना रख दिया। अब बारी थी मुर्गियों को केज से बाहर निकालने की, तो मैंने बिना देर किए उनके केज का दरवाजा खोल दिया। तो हमारी मुर्गियां बिल्कुल ठीक ठाक थी। आज हमारी मुर्गियों ने 2 अंडे दिए थे। एक अंडा तो यहीं दिया हुआ था और एक अंडा इन्होंने पीछे करके दिया हुआ था। फिर मैं थोड़ा सा साइड पे हो गया तो सारी मुर्गियां बाहर आके दाना खाने लगी। कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।